इससे बड़ा पेन किलर हो ही नहीं सकता। शरीर में दर्द हो रहा है तब दूध पीना है तो उसमें एक चुटकी काली मिर्च डाल दो, हल्दी डाल दो, एक चुटकी काली मिर्च डाल दो, एक चुटकी हींग डाल दो, एकदम थकावट दूर। और सुबह जब आप उठोगे कहोगे यार मजा आ गया आज तो जीने का। अगर आपने रोज इसको लेना शुरू कर दिया, हफ्ते में 2 दिन छोड़ दिया करना। कहीं ऐसे ना कहना कि गोयल साहब ने कहा था रोज, हफ्ते में 2 दिन जरूर छोड़ना ताकि इसकी आदत भी ना लग जाए। तो इन चीजों के जो फायदे होने वाले सर, जो कहते हैं पाँव दुखते रहते हैं, सुबह बेड से उतरते हैं पैर नीचे रखने से पहले सूजन सी लगती है और पीछे कमर अकड़ी रहती है, एक बार हींग डाल के, हल्दी डाल के और काली मिर्च डाल के दूध पी के देखना, आपके मन से चाहकर भी गोयल नहीं निकलेगा। आप हमेशा याद रखोगे कि सुभाष गोयल का थैंक यू।